दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ दिल्ली के सादरा, जहाँ पे मुझे एक आईफोन 11 को जो है कि रिपेयर करना है। तो दोस्तों ये काम जो है कि मैं कस्टमर के घर पे जाके उनके सामने ही ठीक करूँगा। ठीक है, तो दोस्तों अब हम रास्ते में हैं, हम जा रहे हैं दिल्ली के सादरा, जहाँ पे मुझे ठीक करना है उस फ़ोन को। दोस्तों फ़ोन में क्या दिक्कत है तो वहीं पर मैं आपको चल के दिखाऊँगा, कस्टमर से ही करवाऊँगा। ठीक है, तो दोस्तों अब मैं पहुँचने वाला हूँ उस जगह पे। तो दोस्तों ये है लोकेशन जहाँ पे मैं आया हूँ इनका फ़ोन ठीक करने। ठीक है, तो चलिए चलते हैं। तो ये है फ़ोन इनका और पूछता हूँ क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसके दोनों स्पीकर्स ख़राब हो गए हैं और फ्रंट वाले में तो बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है और नीचे वाले में थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है। अच्छा ठीक है, तो दोस्तों इस फ़ोन में क्या है कि स्पीकर का इशू आ रहा है। ठीक है, ऊपर वाले में आवाज़ नहीं है और नीचे वाले में भी आवाज़ नहीं है, तो वही आज हम इसको करेंगे ठीक। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे किया हमने इसको ठीक। तो दोस्तों अब मैं कर देता हूँ इस फ़ोन को बंद, तो अब करते हैं इसको ओपन। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ से इसको खोलेंगे और दोस्तों इसको क्या है कि अब मैं इसको हीटिंग से करके खोलूँगा, तो गर्म करना पड़ेगा डिस्प्ले को, तब जाके इसके डिस्प्ले को जो है कि उतारूँगा तो बड़े आराम से जो है कि निकल जाएगा। ठीक है, दोस्तों ये जो फ़ोन है इसमें वॉइस का ही इशू आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो तो आपको समझ में आएगा कि दोस्तों को इस फ़ोन की प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ ये काम काफ़ी ईजी है, क्या रिप्लेस करना है वो भी मैं आपको समझाता हूँ कि ऐसी कोई जो स्पीकर में प्रॉब्लम आती है ऊपर वाले स्पीकर नीचे वाले स्पीकर में, तो क्या चीज़ हमको बदलनी पड़ती है। ठीक है दोस्तों, स्पीकर नहीं बदलना पड़ता तो उसमें क्या बदलना पड़ता दिखाता हूँ आपको। ठीक है, तो दोस्तों देखिए ये है जाली, जो स्पीकर जाली होती है स्पीकर की। तो दोस्तों ये जो है कि 100% श्योर में दोस्तों यही चीज़ जो है कि ख़राब होती है, जैसे कि डस्ट आ जाना या फिर कोई प्रॉब्लम पानी से जंग लग जाना, साफ़ ना होना, उसकी वजह से आवाज़ जो है कि हमारी कम हो जाती है, तो सुनाई नहीं देता। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ मैंने देखी यहाँ पर इसमें बदल दी है, तो अब मैं इसको जो है कि स्पीकर इसमें फ़िक्स कर देता हूँ। ओके, तो दोस्तों अब हमारा स्पीकर जो है कि फ़िक्स हो चुका है। चलिए अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो अब हमारा स्पीकर जो था यहाँ का वो तो ठीक हो चुका है। ठीक है, इसको हमने जाली थी क्लीन कर दी है, लगा दी है, तो ये हो गया सही। ठीक है, अब आते हैं इसके नीचे के स्पीकर की। अब हमें ये करना है, तो दोस्तों इसमें भी हमें क्या करना है, इसकी जाली होती है, इसकी जाली की अच्छे से सर्विस कर देंगे तो इसकी जो वॉइस होती है वो एकदम साफ़ हो जाएगी। ठीक है, ये देखते हैं। तो दोस्तों अब मैं इसके नीचे का जो रिंगर होता है इसका स्पीकर, वो अब मैं ठीक करूँगा। तो दोस्तों इसमें भी क्या करना होता है मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को फ़ोन खोल के सही कर सकते हो। दोस्तों जो स्पीकर होता है ये ख़राब नहीं होता, ज़्यादातर जो जाली होती है अंदर की वही ख़राब हो जाती है, जैसे ऊपर की जाली होती है वैसे नीचे की भी ख़राब हो जाती है। ठीक है, चलिए वही मैं करता हूँ। यहाँ से पहले इसका जो प्लेट वगैरह है जो भी सब सपोर्ट होता है हटा देता हूँ उसको। ठीक है, तो दोस्तों देखिए यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों ये जाली होती है। ठीक है, ये जाली जो है कि चेंज होती है, तो यहाँ पे देखिए ये न्यू जाली है, लगानी पड़ेगी आपको। ये ख़राब हो जाती है दोस्तों डस्ट वगैरह से या फट जाना है तो ये साफ़ नहीं करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसको बदल देंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ क्या कहते हैं दोस्तों मैंने आपको स्पीकर जो है लगा दिया है, जाली जो है लगा दी है, तो अब चेक करेंगे इसके बाद स्पीकर को। ठीक है दोस्तों, देखिए बिल्कुल ही सही तरीके से पैक कर दिया है, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए अब मैं इस फ़ोन को जो है कि अच्छे से पैक करता हूँ, फिर मैं कस्टमर को चेक करवाता हूँ। ठीक है, यहाँ से पैक कर देता हूँ, तो यहाँ से कर दिया है। अब इसको मैं करता हूँ यहाँ से ऑन। ओके, तो यहाँ से ऑन कर देते हैं, तो हो गया हमारा ऑन। अब मैं इसको चेक करूँगा। ठीक है, यहाँ से पासकोड डाल के जो है कि अब चेक करता हूँ। ठीक है, यहाँ सेटिंग पे जाता हूँ। दोनों में आगे बढ़ गया, बताना ऊपर वाला। अब एक बार चेक कर लूँ। ठीक है, बढ़िया एकदम। ठीक है। बढ़िया एकदम बढ़िया आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों अब कर देता हूँ मैं इसको पैक। तो कस्टमर को मैंने दोस्तों इसको चेक करवा दिया है, तो उनको कहीं से कोई इशू नहीं लगा, उन्होंने ओके कर दिया है कि ये फ़ोन अब बिल्कुल ठीक है, अच्छी वॉइस आ रही है। ठीक है, तो मैं अब इसको पैक कर दिया है, अब मैं कस्टमर को चेक करवाता हूँ। ठीक है, एकदम बढ़िया आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ये थे कस्टमर जिनका फ़ोन जो था दिक्कत थी वो हमने सही कर दी है। तो हम पूछते हैं तो सही चल रहा है। ठीक है, एकदम बढ़िया सर। कोई दिक्कत नहीं है। नहीं नहीं, आपने ठीक किया तो यही चलेगा। तो दोस्तों इनका फ़ोन था, ये हमारे पुराने कस्टमर हैं जो 2.5 साल से जुड़े हुए हैं। तो कैसे लगे आपको मेरी सर्विस? एकदम बढ़िया, अपना कर नहीं कर सही लगा। बढ़िया सर। ठीक है, दोस्तों के सामने काम हो गया, इनको अच्छा लगा, तो इस तरीके से हमने फ़ोन को ठीक किया है। ठीक है।
तो दोस्तों अगर आप भी दिल्ली में हो, अगर आप भी फ़ोन रिपेयर करवाना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं, और आप मुझे अपने घर पे बुला के अपने आईफोन को अपने आंखों के सामने ठीक करवा सकते हो। ठीक है, थैंक यू दोस्तों।